गाइस, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त दिव्यांशु और स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल द क्राउड पुलर 46 में। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि अगर एफजेड गाड़ी का चैन आवाज़ करने लगे तो उसका सही सोल्यूशन क्या है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ, साउंड सुनाता हूँ पहले इसमें प्रॉब्लम क्या है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू। तो अभी आप लोगों ने देखा कि कैसे मेरे गाड़ी का चैन आवाज़ कर रहा था, तो अब मैं बताऊंगा कि ये आवाज़ क्यों होता है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें एक चैन गाइड लगा हुआ रहता है जिस वजह से गाड़ी का चैन आवाज़ करता है, क्योंकि एफजेड में क्या है कि देख सकते हैं आप, इसका जो ये मडगार्ड आया न्यू डिज़ाइन वाला, ये फुल कवर्ड नहीं है, ये हाफ कवर्ड है, जिस वजह से सैंड जो है, देखिए कितना ज़्यादा इसमें डस्ट सैंड लगा हुआ है। चैन ल्यूब वगैरह जो हम यूज करते हैं वो चिपचिपा होता है, तो और भी ज़्यादा सैंड चिपका लेता है उसमें। तो सैंड चिपकने से क्या होता है कि वो बहुत ही ज़्यादा चैन रफ आवाज़ करने लगता है और चैन बहुत जल्द ख़राब हो जाता है। तो देखिए मैंने किस तरह से उसे क्लीन किया, फास्ट फॉरवर्ड में आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ऐसे आप भी कर सकते हैं। पहले उसे मैंने करासन तेल से क्लीन कर लिया है, उसके बाद फिर उसे कपड़े से मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया और कपड़े से अच्छे से पोंछ के मैं फिर फिट कर रहा हूँ उसे। फिटिंग थोड़ा सा ट्रिकी है, बट अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो फिटिंग कर लेंगे। अभी मैं देखिए एक हाथ से वीडियो भी बना रहा हूँ और एक हाथ से फिट भी कर रहा हूँ, बट फिर भी मुझे एक्सपीरियंस है तो मैंने फिट कर लिया। बट अगर आप ये करवाना चाहते हैं अपनी गाड़ी में कि आपकी गाड़ी सबसे मस्त स्मूथ एकदम मक्खन चले, तो मैं ये सजेशन दूंगा कि आप किसी भी अच्छे मैकेनिक से ही करवाएं, खुद से ही कोशिश ना करें, नहीं तो आप परेशानी में पड़ सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होगा आपको। इसलिए आप मैकेनिक से ही करवाएं। बट मुझे तो आदत है इसलिए। और ये देखिए, ये जो वाशर है इसे अच्छे से लगाना है, इन दोनों के बीच में वो लगता है वाशर, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और ये देखिए चेन गाइड में वो लग गया। उसके बाद ऊपर से फिर मैं एक और वाशर और जो चेन गाइड का बोल्ट है वो डाल दे रहा हूँ और उसे डाल के टाइट कर दे रहा हूँ। और चेन को मेंटेन रखने में हम लोग करते क्या है कि चेन तो क्लीन कर लेते हैं या तो केरोसिन से या फिर डीजल से, बट चेन गाइड पे कभी कोई ध्यान नहीं देता। बट ये जो है ना, यहीं पे हम मिस कर जाते हैं। चेन गाइड जो है सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है आपकी चेन के लिए। अगर आपको अपनी गाड़ी का चेन को एकदम मेंटेन रखना, सुपर मेंटेन चाहते हैं, 20,000 30,000 40,000 तक मस्त स्मूथ मक्खन चले, तो आपको दो चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, दो तीन चीज़ों का। एक तो क्लीन रखना है, क्या चेन क्लीन रखना है, स्पॉकेट क्लीन रखना है। और अगर स्पॉकेट का आप देख सकते हैं टीथ वगैरह टेढ़ा हो गया, फ्रंट का जल्दी टेढ़ा होता है, तो उसको रिप्लेस करना। और ये चेन गाइड जो, इसको याद से आपको साफ़ करवाना है हमेशा। नहीं कुछ तो भी, तो मान के चलिए कि 5,000 किलोमीटर में आपको साफ़ करवाना ही करवाना है। अगर नहीं साफ़ करवाइएगा तो फिर आपका चेन जो सेट जो है बहुत जल्दी जल्दी ख़राब होने लगेगा। और फिर नया डलवाइएगा भी तो फिर उसमें भी कुछ दिन के बाद ही साउंड आ जाएगा, क्योंकि वो जो वहाँ पे सैंड लगा हुआ है ना, वो बहुत ही ज़्यादा स्थिति ख़राब करता है। अब मैं देखिए मेरी गाड़ी में आपको शुरू में ही दिखाया था चेन में आवाज़ आ रहा था, इसलिए मैंने फ्रंट स्पॉकेट चेंज कर दिया। फ्रंट स्पॉकेट चेंज करने के लिए भी आपको देख सकते हैं कोई मैकेनिक से ही करवाइए, अपने से मत कीजिए। उसके बाद क्या, अगर खुद करते भी हैं तो अलाइनमेंट चेन का जो है वो प्रॉपर होना जरूरी है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए थैंक यू।